की पत्नी थी जो देवी सती, इस जन्म में वो है पर्वतराज की सुपुत्री पार्वती। आज भी शिव है इनके एकमात्र आराध्य, वर के रूप में मिले जो फिर शिव, तब का हो सौभाग्य। क्या बात है यार। आदि न जिसका अंत न कोई, वो शिव है महाकाल, नतमस्तक हो जाते इनके आगे तीनों काल। महादेव से छिपा कहा सृष्टि का कोई रहस्य, पार्वती के रूप में उनको दिखा सती का सत्य। हर्षाता इस धरा गगन का एक एक कण है, महादेव का पार्वती से होने वाला मिलन है। इस विवाह में उपस्थित था विश्व का हर एक कण, चाहे वो राजा हो या हो भूत पिशाच देवगण। एक दूजे की हलचल भी इन्हें एक आंख न भाती, पर शिव पार्वती के विवाह में सारे थे एक दूसरे के साथी। पार्वती मूरत है जिसकी, वो है तप और त्याग। महाकाल का मूल मंत्र है एक, राग रावण बैराग। थी विवाह में रीत कि वर और वधू का हो गुणगान, माता पिता और वंश वृक्ष का हो सर्वसा बखान। पार्वती के पिता ने उनका किया था ऐसा वर्णन, समारोह में मोह लिया हर एक अतिथि का मन। फिर वो बढ़े शिव जी की ओर, अब थी उनकी बारी, पर शिव जी ने धारण किया मौन। सभा शांत हो गई सारी। क्या इन्हें अपने कुल का पता नहीं? माता पिता कहाँ खो गए? कैसे ब्याहूं मैं अपनी बेटी? सवाल कई खड़े हो गए। वहीं खड़े नारद जी ने फिर ऐसा अलग जगाया, हर एक प्रश्न के उत्तर में सबको बस ये समझाया। गोत्र न कोई शिव जी का है, ना कुल ना परिवार, अपने सत्य से हुए स्वयंभू, स्वयं हुए साकार। यही सृष्टि के कारण है, शिव एकमात्र है अनंत, यही सकल है यही चराचर, इनका आदि ना अंत।
भक्त था शिव जी का एक, नाम रक्त बीज, की घोर तपस्या उसने गए शिवरीज। मांगने लगा वरदान वो भक्त भी, गिरे जहां बूंद उसके रक्त की, हो उत्पन्न रक्त बीज उसके जैसे और कई। पाकर मनचाहा वर अट्ठाहस करे निशाचर, ठाना एक युद्ध देवों के विरुद्ध। देव हुए भयभीत, मच गया कोहराम, करने लगे प्रार्थना त्राही माम। द्रवित हुए शिव जब देखा युद्ध घमासान को, सोच रहे अब कैसे रोकूं इस दुष्ट शैतान को। जब कोई दुरुपयोग करेगा शिव की भक्ति, तब काली बनकर आएगी मां शक्ति। शांत हो जाओ पार्वती, ग्लानि मत कर। तुम्हें शांत करने का यही एक मार्ग था। पति पत्नी में से यदि कोई एक उग्र हो जाए तो दूसरे को झुक जाना चाहिए। मैंने वही किया। एक बार भृंगी ऋषि पहुंचे शिव के पास, पार्वती जी के संग शिव बैठे थे कैलाश। पहुंचे जब शिव के समक्ष ऋषि भक्ति के घमंड में चूर थे, प्रार्थना कर कहने लगे, बाबा मुझे आपकी पूजा करनी है, आया हूँ बहुत दूर से। शिव जान गए ऋषि के मन में थी जो बात, माता से बोले शिव जी थाम के उनका हाथ।
आ गया है समय हमें अपने रूप में आने का, जो भृंगी को हो गया है उस भ्रम को मिटाने का। ऋषि से बोले हम एक हैं, आदि हैं, अंत हैं और हम ही विस्तार। सृष्टि के संचालन हेतु इस रूप को जानेगा संसार। शक्ति बिना मैं शव हूँ, दुर्बल और लाचार। बिन माँ के आशीष नहीं होगा तेरा उद्धार। इसलिए वत्स तुम भ्रम को त्यागो, कर लो माँ का वंदन। शक्ति ही तो है सृष्टि का जीवन। भ्रम के माया जाल में प्रभु की बात न समझ सका, किया अहंकार। भक्ति मद में चूर कीट बन शिव जी को दिया डंक मार। देख ऐसी दुष्टता माता ने दिया श्राप, अब अपंग बनकर भोग अपने आप। पड़े भूमि पर ऋषि होकर लाचार, करे प्रार्थना हे माँ करो उपकार। श्राप से उबार लो कर दो उद्धार। माँ तो होती है माँ, माँ सा कोई और कहाँ। ऋषि के लिए माँ ने की करुणा की मांग, हुए प्रसन्न शिव जी फिर दी तीसरी टांग। जो नारी को समझे तुच्छ ये गलत व्यवहार है, शिव शक्ति दोनों से ही पूरा ये संसार है। स्मरच्चिदं पुरच्चिदं पवच्चिदं मखच्चिदं गजच्चिदान्तकच्चिदं गमन्तकच्चिदं भज।